निखिल आपके प्रियजनों ने आपको याद किया है, कृपया अपना फोन उठाइए। वेलकम टू माय चैनल। मैं आपका प्रदीप कुमार दोस्त फिर से एक नए नाम का रिंगटोन लेकर आया हूं, और आपका नाम का रिंगटोन और आपके जीएफ का नाम का रिंगटोन। अगर फिर से आप अपने जीएफ का नाम का रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मुझे नीचे में कमेंट करें। और कैसे कमेंट करना है तो चलिए मैं प्रैक्टिकल बता देता हूं। आपको फिर से स्क्रीन पर चले जाना है। स्क्रीन पर जाने के बाद नीचे में कमेंट करना है, यहाँ पे क्लिक करके। उसके बाद यहाँ पे अपना नाम लिखने देना है। मैं लिख देता हूँ प्रदीप और नेहा नाम का रिंगटोन लिख करके यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं अपने चैनल को सब्सक्राइब कर देता हूँ, लाइक कर देता हूँ, और मैं देखना 24 घंटा के अंदर या 12 घंटा के अंदर आपका नाम का रिंगटोन चले आएगा। तो दोस्तों, आप जो बार बार बोलते हैं भैया रिंगटोन नहीं आया मेरे नाम का, आपको और कमेंट कितना किए है नहीं आ रहा है, नहीं क्यों नहीं आ रहा है? आप जो है से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन नहीं करते हो। जब मैं आपका नाम का रिंगटोन डालता हूँ तो इसके वजह से आपको स्क्रीन पर नहीं जा रहा है। इसीलिए मैं कहता हूँ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक करो। उसके बाद आपको 12 से 24 घंटा के अंदर आपके सामने रिंगटोन बन के तैयार रहेगा, और जो भी गाना पर आप चाहते हैं वो भी गाना पे रिंगटोन बन जाएगा। चलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। इसी तरह के रिंगटोन बनवाने के लिए मेरे इस यूट्यूब चैनल में कमेंट करते रहिए। आपके नाम का रिंगटोन बनाकर लाते रहूँगा। बाय बाय।